तो आज बिल्लू अपने पापा के साथ घर पे काम कर रहा था कि तभी गांव में अनाउंसमेंट होती है। सुनो सुनो सुनो, आज शेरपुर गांव में ट्रैक्टर टोचन प्रतियोगिता होने जा रहा है, जिसमें जीतने वालों को मिलेगा एक न्यू जॉन डियर ट्रैक्टर। बिल्लू ये बात सुनकर फटाफट अपना पुराना ट्रैक्टर लिया और चल दिया शेरपुर गांव की तरफ। वहां पहुंचकर बिल्लू अपना ट्रैक्टर लाइन में खड़ा कर दिया। तभी वहां एक स्वराज ट्रैक्टर वाला आया और बिल्लू से बोला, किया रे तू इस खटारा ट्रैक्टर से हमारी ट्रैक्टर में टोचन करेगा किया। स्वराज वाले की बात सुनकर बिल्लू को बहुत गुस्सा आया और उसने ठान लिया, इसे तो सबक सिखा के रहूंगा। तभी प्रतियोगिता शुरू होती है। शुरू में तो स्वराज वाले ने बिल्लू को खींच रहा था, तभी बिल्लू टॉप गियर डाला और फुल एक्सीलरेटर देकर इंजन उठाते हुए प्रतियोगिता को जीत गया और नया ट्रैक्टर लेकर अपनी घर की तरफ चल